हाय फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू दी चैनल। तो आज है नेक्स्ट डे, मतलब सैटरडे है बोलो। तो रिद्धि का भी तबीयत ठीक नहीं है। कल इवनिंग से रिद्धि को बहुत फीवर है, 102 करीब था कल। एंड बच्चे लोगों को तो पता है, वो लोग मेडिसिन नहीं लेना चाहती है। तो मेरे से रिद्धि के साथ तो वैसा ही होता है। रिद्धि बिल्कुल भी एलोपैथी मेडिसिन नहीं लेती है। तो आज जाके इवनिंग में मैं होम्योपैथी लेके आई हूँ। मेरा भी तबीयत उतना ठीक नहीं है, बट हाँ थोड़ा सा बेटर है। आज बहुत सोई हूँ। रिद्धि अभी ठीक नहीं है, उसका अभी भी 100 के आसपास है फीवर। तो वही थर्मोमीटर लेके ऑल टाइम बैठ रही हूँ। सुबह हम लोग ऐसे ही थोड़ा से रोटी सब्जी खाई थी, तो ब्रेकफास्ट कुछ नहीं की थी क्योंकि रात भर कल रिद्धि नहीं सोई थी। तो अभी शशांक बोले हैं गरम, हाँ उसको गरम पानी पिला रही हूँ कि उसका खांसी हो रहा है। तो चलिए मैं इसको गरम पानी थोड़ा से पिला देती हूँ। ओके तो अभी रिद्धि को दे रही हूँ। एंड शशांक बोल रहा है कि आज थोड़ा से मैगी बना लेंगे। क्या है थोड़ा से शशांक को मैं बोली अच्छा तुम मैगी, अच्छा देखी आगे हमारा भात खेने वो तब मैगी खाबो मैगी फिर तो बोलता हूँ नहीं, मतलब आज क्या क्या कैसा था हमारे ओके। तो अभी ठीक है। तो अभी शशांक मैगी करेगा। शशांक का एक यूनिक स्टाइल है मैगी में, तो वो शशांक आपके साथ शेयर करेंगे। मेरा तो गला मतलब मुंह पूरा फूल चुका है। तो चलिए मैं इसको पहले गर्म पानी थोड़ा सा पिला देती हूँ। अभी मीडियम साइज का अनियन मैं फ्राई कर ले रहा हूँ। एंड देन मैं इसमें थोड़ा सा ग्रीन चिलीज ऐड करूँगा। इट इज़ अ वेरी सिंपल स्टेप ऑफ मैगी मेकिंग, बट इट इज़ अ यूनिक स्टेप। हाँ, बहुत जन बॉयल करके सब कुछ करता है। शशांक इसी में सब कुछ करके पानी डालने के बाद मैगी को बॉयल कर देते हैं। तो चलिए ये तो सिंपल स्टेप है। इसमें ग्रीन चिली देने के बाद पानी डाल देंगे। उसके बाद मैं दिखाती हूँ। तो अभी उसको थोड़ा सा अच्छा लग रहा है। मेडिसिन मतलब चल रहा है तो लिटिल बिट बेटर है। बट हाँ कल बहुत प्रॉब्लम की थी, वो रात भर नहीं सोई थी। तो वही चलिए मैं यही वाला मेडिसिन ले रही हूँ खांसी के लिए, खांसी गला पेन के लिए। एंटीबायोटिक भी चल रहा है। रिद्धि का वॉमिटिंग भी हो रहा है, तो रिद्धि को ये एक दे रही हूँ, कैल्पॉल एक दे रही हूँ एंड रेंटेक्स सिरप एक दे रही हूँ। तो यही ओवर तो यही सब चल रहा है अभी। देखिए अभी मैंने ग्रीन चिलीज भी ऐड कर दिया है इसमें। थोड़ा सा ये ऑनियन फ्राई हो जाए। फ्लेम को हाई करो। लो फ्लेम में कर रही है 1 घंटा से। फिर क्या तो अभी मैंने इसमें 2 टीस्पून अभी मैंने इसमें 2 टीस्पून सोया सॉस डाल दिया है। सोया सॉस को थोड़ा सा फ्राई कर लेता हूँ। तो ऐसा है अभी लुक अभी ऐसा है। पानी ऐड करूँगा। तो अभी वो 3 कप के अराउंड पानी ऐड किया है। अब इसको बॉयल होने देंगे और उसके बाद मैगी सब डाल देंगे। मैगी ऐड कर दे रहा हूँ। जो मैगी का जो इंस्टेंट आटा नूडल है वो वाला ऐड कर रहा हूँ। मैगी खाबे बाबू को क्यों मैगी खाबे अब भात के तब मैगी खाबो। ओ मैगी खा पेट बाजी हो पेट भात खाबे ना। तो रिद्धि दोपहर को आज कुछ खाई नहीं थी, मतलब पापा मैगी खाते ये तो इसीलिए उसके लिए थोड़ा से गरम राइस की हूँ
तो घी के साथ उसको दूंगी थोड़ा से बॉयल आलू करके, तो उसको थोड़ा सा अच्छा लगेगा। मे बी गला में पेन है उसका भी, तो वही राइस को एकदम पूरा गला टाइप का करूँगी, गीला गीला राइस। तो देखते हैं खाती है कि नहीं, कोशिश करना है क्योंकि रात में फिर से मेडिसिन इसको देना है। ये मैगी का जो टेस्ट मेकर है ये मैं ऐड कर दे रहा हूँ इसमें। 3 मैगी मैंने दिया था, तो 3 टेस्ट मेकर मैं ऐड करूँगा इसमें। तो आप देख सकते हैं ये वाला कितना खिला खिला है। तो शशांक ये वाला टाइप का मैगी बहुत अच्छा बनाता है। तो चलिए अभी डिनर कर लेते हैं। शशांक भी ले लिया है एंड शशांक थोड़ा से चिकन फ्राई भी लिया है। उसको तो आपको तो पता ही है, चिकन छोड़ के उसका वीकेंड जाता नहीं है, मैं ऐसे ही ली हूँ। तो चलिए अभी डिनर कंप्लीट। तो ये मैगी इतना मैं खिला खिला हुआ है, पता ही नहीं चल रहा कि पानी को बाद में ड्रेन किया है। ऐसा लग रहा है कि पानी पहले इसको बॉयल करके ड्रेन करके बना हुआ है। एक्चुअली शशांक क्या करता है, सब कुछ मिला के पानी क्यों इतना खिला खिला है, तुम ही बोलो। मैं एक्चुअली पानी सब फ्राई करने के बाद पानी देता हूँ और उसमें मैगी देता हूँ। मैं पानी में मैगी को उबलता नहीं हूँ। हाँ, मतलब पानी बॉयल होने के बाद वो मैगी को छोड़ देता है, इसीलिए बहुत खिला खिला हुआ है। हाय फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। तो आज है संडे मॉर्निंग, अभी टाइम हो चुका है 10:30। देख सकते हैं कितना हवा दे रहा है। तो वही शशांक भी आज पूरा घर में सबको हो गया है वायरल, शायद वायरल ही है। तो शशांक भी वो हम लोग पूरा कप सिरप ले रहे हैं। हवा देखिए इतना चल रहा है, बीच बीच में बारिश हो रहा है, बीच बीच में हवा। तो अभी वेदर जस्ट ऐसा टाइप का है, कहीं पे शायद हो रहा है बारिश। इतना हवा चल रहा है कि अब क्या बोलूँ। तो रिद्धि का अभी भी कम नहीं हुआ है, देखिए ऐसा है। तो रिद्धि का अभी भी कम नहीं हुआ है। पूजा मम्मी की है आज। हाँ, एक सेकंड में आपको रिद्धि के साथ ये मिलाती हूँ। तो रिद्धि को जैसे रिद्धि सोई है, कुछ वो खाई नहीं है आज। ऐसे थोड़ा सा मैं दी थी उसको बॉयल एग, वो भी ठीक से खाई नहीं है। तो दिन भर बोल रही है कि सो के रहे। तो अभी टाइम हो चुका है 12:10, देख सकते हैं संडे। तो रिद्धि को मेडिसिन दी हूँ तो थोड़ा बहुत ठीक है। ऑलवेज मैं क्या करती हूँ, उसका जब फीवर होता है तो मैं उसको जितना भी फीवर रहे तो मैं उसको क्या करती हूँ, उसका हेयर ऑलवेज वॉश कराती हूँ। इसीलिए क्या होता है, उसका मतलब कफ अंदर बैठता नहीं है। तो कल भी मैं उसको अच्छे से हेयर वॉश की थी, आज भी मैं उसको अच्छा से हेयर वॉश की हूँ। शैम्पू नहीं की हूँ, कैसे हेयर वॉश की हूँ। तो अभी वो थोड़ा सा खेल रही है। एंड चलिए किचन का दिखाती हूँ क्या हाल है। राइस हो रहा है यहाँ पे आलू का चोखा हो चुका है। रिद्धि के लिए थोड़ा सा ऐसे टाइप का फ्राई की हूँ, मन तो किसी को नहीं है खाने के लिए। एंड बॉयल्ड एग अभी रखी हूँ, तो इसको थोड़ा से ऐसे करी टाइप का होगा। तो यही है। एंड बाहर में बारिश हो रहा है। मेरा भी अभी भी कमा नहीं है। एंड वो कफ सिरप सब ले रही हूँ तो इतना नींद आ रहा है। दिन भर सोई हूँ कल और आज भी उतना अच्छा नहीं लग रहा है। तो कुछ ज़्यादा वीडियो शूट नहीं की हूँ, थोड़ा सा अपडेट के लिए ही मैं वीडियो सोची कि चलिए थोड़ा सा कुछ कर देती हूँ। यानी ये थोड़ा से सूखा है, देखते हैं क्या है। मे भी शायद अचानक से वेदर गर्मी से ठंडा हो गया है, इसीलिए हो सकता है। तो चलिए आज कुछ नहीं है, हम सब रोटी खाएंगे। शशांक मैं रोटी खाऊंगी एंड रिद्धि और मम्मी थोड़ा सा बॉइल्ड राइस को लेंगे। हम लोग को राइस खाने में बिल्कुल मन नहीं हो रहा है, तो वही पराठा टाइप का और आलू का भाजी या कुछ करेंगे। तो चलिए आज कुछ नहीं करती हूँ। जस्ट कल भी वीडियो नहीं डाली थी, तो आज भी अगर नहीं डालती तो आप लोगों को शायद लगता है कि बहुत ज़्यादा नहीं है। बच्चों को हो जाने से बहुत ज़्यादा और प्रॉब्लम होता है, वो बार बार मम्मी कर रही है, मुझे भी अच्छा से रेडी नहीं हो पा रहा है। तो चलिए होप करती हूँ कि कल सब ठीक हो जाएगा। तो कल मिलते हैं फिर, तब तक के लिए बाय बाय। आप भी अपना केयर करो और बेबी लोग को अच्छा से टेक केयर करो, क्योंकि वेदर तो अभी सब जगह में ऑलमोस्ट बारिश आने वाला है। बहुत ठंडा हवा चल रहा है यहाँ पे। चलिए कल मिलते हैं, बाय बाय।